हाय गाइस, मैं ताशी रावत। स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल स्वाद उत्तराखंड में। आज हम बनाएंगे गुलाब जामुन, होममेड गुलाब जामुन। क्योंकि आपको पता है कि आजकल जो खाना होता है बाहर का वो बिल्कुल हाइजीनिक नहीं होता, बहुत ज़्यादा अडल्ट्रेशन होती है, बहुत ज़्यादा मिलावटी होती है। तो इसलिए हम घर में बनाएंगे प्योर हाइजीनिक और बहुत ही स्वादिष्ट गुलाब जामुन, जिससे कि जो कि आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। और इसमें बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, नॉर्मल चीज़ें हैं जो कि आपको इजीली आपके घर में अवेलेबल होंगी। तो चलिए आज हम बनाएंगे गुलाब जामुन। लेकिन उससे पहले आपको मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए अब गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्रेड लेंगे और उसके कॉर्नर्स को अच्छे से काट देंगे। कॉर्नर्स को काटने के बाद हम उसमें दूध ऐड करेंगे और अच्छे से उसका बैटर बना लेंगे। अब इस बैटर को हम 20 से 25 मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसमें खोया डालेंगे। अगर आपका खोया हार्ड है तो आप उसको कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। और इसको हमने 1 घंटे के लिए ऐसे ही रख दिया था। तो छोटे छोटे बनाएंगे क्योंकि बाद में ये फूलेंगे भी। और आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, मैंने इसमें किशमिश डाली है। चाशनी बनाने के लिए 2 कटोरी पानी और 2 ही कटोरी चीनी की डालेंगे और उसको सिम फ्लेम पे पकाएंगे। अब हमने इसको साथ साथ में चाशनी भी तैयार कर रही है, जिसमें हमने इलायची डाली है फ्लेवर के लिए, इलायची पाउडर। देखिए हमारी चाशनी एकदम रेडी होने वाली है और इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। देखिए हमारे गुलाब जामुन के लिए डो तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हमने इसमें गुलाब जामुन के डो डाल दिए हैं और इसको सिम आंच पे फ्राई करेंगे ताकि ये जले ना। जब तक ये ऊपर नहीं आएंगे हम इन्हें घुमाएंगे नहीं, ताकि ये अच्छे से नीचे से भी पक जाएं। ये गुलाब जामुन हमारे फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें डायरेक्टली चाशनी में डाल देंगे एक एक करके। देखिए अब हम इसको चाशनी में डाल देंगे। बहुत ही सुंदर टेक्सचर आया है, बहुत अच्छा कलर आया है। अब हम इसको 20 से 30 मिनट तक ऐसे ही रख देंगे ताकि चाशनी इसके अंदर अच्छे से घुल जाए। 20 मिनट हो गए हैं हमारे। अब हम इनको बाउल में डालेंगे। बहुत अच्छे से बने हैं ये, पूरी चाशनी अंदर तक जा चुकी है। ध्यान से निकालिएगा ताकि ये टूट ना जाए। सुंदर कलर के ये गुलाब जामुन बने हैं, बहुत ही मीठे हैं। प्लीज़ इसको घर पे ट्राई ज़रूर करना।